किसान रोज अमरूद के पेड़ से अमरूद तोड़ता है। लेकिन एक दिन किसान को अमरूद के पेड़ में कुछ अजीब सा लगता है। अगर कोई उसके अमरूद चोरी कर रहा है तो किसान अपनी झोपड़ी में छिपकर चोर पर नजर रखता है ताकि उसे पकड़ सके। तो आज भी कबूतरी रोज की तरह अमरूद चोरी करने लगती है। तो किसान कबूतरी का पीछा करता है और कबूतरी अपने घर वापस आकर अमरूद झोपड़ी में रख देती है। किसान समझ जाता है कि कबूतरी माँ बनने वाली है। वो अपने बच्चों के लिए खाना इकट्ठा कर रही है। फिर एक दिन बहुत तेज बारिश होने लगती है। किसान दौड़कर आता है और कबूतरी को अपने साथ ले आता है।